तैयारी कर ली आपने? सिपाही हमेशा तैयार रहता है। ख्याल रखिएगा, मेरी दुआएं साथ हैं आपके। हर मुश्किल आसान हो आपकी। खैरियत से जाएं आप और खैरियत से वापस आएं। कामयाबी मुकद्दर हो आपका। और अब से ये जिंदगी अपनी आपकी अमानत समझकर गुजारूंगी, क्योंकि मैं जान गई हूँ कि मेरा सब कुछ आप है। जिस जिंदगी को तुमने अमानत कहा उसमें कभी खयानत नहीं देखोगी तुम।